ये है भारत के अपने मैसेजिंग ऐप अरट्टई पर एक जरूरी अपडेट। अच्छा, जोहो का ये मेड इन इंडिया ऐप अरट्टई ना आजकल बहुत तेजी से बढ़ रहा है। सोचिए, सिर्फ 3 दिनों में 3.5 लाख से ज्यादा यूजर्स। इसे व्हाट्सएप के एक स्वदेशी विकल्प के तौर पर देखा जा रहा है। और हाँ, ये आत्मनिर्भर भारत की दिशा में एक अहम कदम है। इसलिए सरकारी परीक्षाओं की तैयारी करने वालों के लिए ये जानना जरूरी है। तो चलिए देखते हैं दो खास बातें। पहला, सरकारी समर्थन और स्वदेशी पर जोर। देखिए, प्रधानमंत्री मोदी के आत्मनिर्भर भारत विजन के तहत कई केंद्रीय मंत्रियों ने इसे पब्लिकली सपोर्ट किया है। और इसे एक स्पाईवेयर मुक्त विकल्प भी कहा जा रहा है, जो भारत की टेक सॉवरेनिटी मतलब तकनीकी संप्रभुता के लिए काफी महत्वपूर्ण है। दूसरा, प्राइवेसी और फ्यूचर प्लान्स। जोहो का वादा है कि यूजर डेटा भारत में ही रहेगा और वो इससे कमाई नहीं करेंगे। वॉइस और वीडियो कॉल तो एंड टू एंड एन्क्रिप्टेड हैं ही। और एक खास बात यह है कि ISPIRT, हाँ वही जिन्होंने यूपीआई प्रोटोकॉल बनाया, उनके साथ मिलकर इसे ईमेल या यूपीआई जैसा इंटरऑपरेबल बनाने का लक्ष्य है। मतलब व्हाट्सएप के बंद सिस्टम जैसा नहीं। हाँ, ये तेज ग्रोथ से कुछ तकनीकी दिक्कतें जरूर आई हैं, जैसे OTP में देरी, लेकिन उस पर काम चल रहा है। तो कुल मिलाकर अरट्टई ये दिखाता है कि कैसे राष्ट्रीय भावना और प्राइवेसी की चिंता भारत की डिजिटल आत्मनिर्भरता को आगे बढ़ा सकती है। हालांकि इसे बड़े स्केल पर ले जाना अभी भी एक चुनौती है।